हेलो दोस्तों, आप लोग भी देख सकते हैं। आज हम आपको दिखाते हैं अनेक प्रकार की मछली जो चिड़ियाघर में रखी गई है गोरखपुर में। आप ये निकाल के देख सकते हैं ये कितना प्यारी प्यारी मछली है। 100 पीस के तौर पर रखी गई है। इन्हें दूर से देखने में आया करते खूबसूरत मछली है। ये देख सकते हैं सबसे ब्यूटीफुल मछली है। देख सकते हैं कितनी प्यारी मछली है।